ये बूढ़ी औरत मिट्टी की मदद से एक आईना बनाती है और उसमें देखकर अपना बाल झाड़ने लगती है। तभी उसका बेटा आता है और कहता है, बुढ़िया कमरे में पैर लटका हुआ है और तू आईना देख रही है। इतना कहते हुए बुढ़िया से आईना छीन कर फेंक देता है और वहाँ से चला जाता है। बुढ़िया रोने लगती है। तभी उसका पति ये सब देख रहा होता है और दुखी होता है और वहाँ से चला जाता है दूसरा आईना बनाने के लिए। उसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। उससे पहले आप भी अपनी माँ के साथ ऐसा करते हैं तो इस वीडियो को यही छोड़कर चले जाएं। अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो कमेंट में आई लव माँ जरूर लिखें। दरअसल बुढ़िया का पति एक फेमस कारपेंटर होता है। अपनी कलाकारी दिखाकर लकड़ी पे एक ऐसा आईना बनाता है जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे और वो बुढ़िया को जाके दे देता है। बुढ़िया बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है।